हेलो फ्रेंड्स, ये है खट्टी मीठी आंवला लौंजी जो कि खाने के स्वाद को दोगुना कर देती है। आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आंवला जो है हमारी हेल्थ के लिए और हमारे बालों के लिए बहुत ही गुणकारी होते हैं क्योंकि इसमें विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं भरपूर मात्रा में। आइए इसकी रेसिपी देखते हैं। इसके लिए सबसे पहले आंवला को हम भाप में पकाएंगे। इसके लिए आप कढ़ाई में थोड़ा सा पानी ले लें और इसमें एक स्टैंड रख कर के और उसके ऊपर एक जाली की प्लेट रख दीजिए या फिर आप इन्हें इस तरह से स्टीम कर लीजिए, किसी भी तरह से जिस तरह से आप स्टीम करना चाहते हैं। और ये देखिए आंवला इसमें रख कर के सबसे पहले इन्हें भाप में पकाएंगे। इन्हें भाप में जब तक पका लें जब तक कि देखिए ये हल्के से इस तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। अब इसमें एक चाकू लगा कर देखेंगे, देखिए ये सॉफ्ट हो चुके हैं या फिर ये फटने लगे तो आप समझ जाइए कि आंवला जो है पक चुके हैं। अब इसकी जो गुठलियाँ हैं उन्हें निकाल लेंगे इन्हें ठंडा करके। और ये देखिए कितनी आसानी से ये जो आंवला है इस तरह से दब रहा है और इस तरह से आप इसके जो अलग अलग पीसेज हैं उन्हें कर लें। और आंवला की देखिए एक एक फाक इस तरह से बिल्कुल अलग हो गई है। आइए अब इसमें छोंक लगाते हैं। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लेंगे और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें थोड़ी सी राई ऐड करनी है और उसके बाद में इसमें थोड़ी सी दाना मेथी और अब इसमें थोड़ी सी अजवाइन ऐड करेंगे और साथ ही मैं इसमें थोड़ी सी सौंफ ऐड करूँगी। ये जो साबुत मसाले हैं इस लौंजी को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं। और थोड़ी सी हींग ऐड कर दीजिए इसमें और उसके बाद में ये जो आंवला है इसमें ऐड करके और इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे इन सभी मसालों के साथ में। फ्रेंड्स, ये जो आंवला है पहले से ही पके हुए हैं इसलिए हमें इन्हें बहुत ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है। बस हल्का सा इस तरह से मिक्स करने के बाद में इसमें मैं थोड़े से अदरक के लच्छे डाल रही हूँ। आप इसमें इस तरह से अदरक के लच्छे डाल दें या फिर अगर आपके पास सौंठ का पाउडर है तो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। और अब इसमें मैं थोड़ा सा गुड़ ऐड करूँगी। आपको जितना मीठा पसंद है आप उसके अकॉर्डिंग इसमें गुड़ ऐड कर दें और इसे अच्छे से पका लें। गुड़ को हम जब तक पकाएंगे जब तक कि ये पूरी तरह से मेल्ट ना हो जाए। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस रेसिपी को अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करें। अब ये देखिए आप देख सकते हैं कि 5 से 10 मिनट में ही ये जो गुड़ है इसमें पूरी तरह से मेल्ट हो चुका है। आप चाहे तो गुड़ की जगह इसमें शक्कर भी ऐड कर सकते हैं पर गुड़ से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें मैं कुछ सूखे मसाले ऐड कर रही हूँ, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर और साथ ही थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक और साथ ही थोड़ा सा इसमें काला नमक भी ऐड करूँगी। काला नमक इसमें ऐड करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इन सबको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी आप देखेंगे कि ये जो गुड़ है बिल्कुल पानी की तरह कंसिस्टेंसी में है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे, कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए। इसे इसी तरह से कंटिन्यू पकने दें और आप देखेंगे धीरे धीरे कि ये जो चाशनी है गाढ़ी होने लगेगी। आपको जितनी गाढ़ी चाशनी चाहिए आप उसके अकॉर्डिंग इसको कर लीजिए। और ये देखिए बस अब ये जो आंवले की लौंजी है ये बन करके तैयार है। देखिए मैंने इसे इतना ही गाढ़ा किया है। फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और देखिए बहुत ही आसानी से बस ये बन करके तैयार है। अब ये पूरी तरह से बन चुकी है और आप इसे इसी तरह से सर्व करें गर्मा गर्म। थैंक यू।